थैंक यू। ये बताओ कि सीटी घर से लाए हो कि गेट पे मिला है? इलेक्शन लड़ रहे हैं, बट यू मेकिंग इट लुक वेरी इजी। कैन वी प्लीज नो व्हिच इज द इजीएस्ट डे ऑन द सेट्स ऑफ फुकरे 3 एंड द टफेस्ट डे ऑन द सेट्स ऑफ फुकरे 3? आई रियली कांट आंसर दैट। आई थिंक व्हेन आई जब एक बार आप सोचना शुरू करते हो, दैट्स द ओनली इजीएस्ट डे। Because once you start writing for a brand like Fukre, your bad time starts in terms. So just Fukre 3 likhni hai, wahan tak ka easy rehta hai time. Aur jab release ho jayegi uske baad, usse beech mein koi easy day nahi hai. Sir, aaj ka din bhi easy nahi hai. Aaj aapko ye bhi ek jawab dena padega ki who's the easiest person to work with on Fukre 3 sets and who's the toughest person to work with on the sets of Fukre 3? अब आप ये नहीं कह सकते सारे ही टफ हैं। नहीं, सारे इजी तो हैं। क्रोकोडाइल में बहुत मुश्किल हुई थी। हाँ, तो क्योंकि हम खाना टाइम पे दे नहीं पा रहे थे उनको, और वो मतलब उसने मना कर दिया था कूदने के लिए। या मैं नहीं खाऊंगा चूचा को, हट। तभी हमने पंडित जी दिए थे उन्हें खाने के लिए, कि पंडित जी वेजिटेरियन है, चलो भैया नहीं खाओ। सर आप ना मुड़ रहे हैं, ठीक है, ये इलेक्शन चल रहे तो अभी पॉलिटिकल आपको बताना पड़ेगा ना। who's easy, who's tough? Easy है, सब easy है, क्या है इसमें अभी? सब easy है। I don't know why, but it feels like Richa Chaddha. Richa तो सबसे ज़्यादा easy है। चलो ठीक है, answer मिल गया हमें। Can we please, please, please clap for Mrik Singh Lamba and for helping us get Fukre 3. Thank you, thank you. अब हमारे Happy Teachers Day के बहुत ही important कंटेस्टेंट मिस्टर रितेश सिद्धवानी जी के लिए प्लीज तालियां बजाइए। आइए रितेश, इज लवली। फर्स्ट ऑफ ऑल वेरी वेरी गुड इवनिंग, थैंक यू सो मच फॉर एडिंग सो मच फ्रेंडशिप इन आवर लाइव्स। इट वाज अ लवली इंट्रोडक्शन एज वेल। एब्सोल्युटली माय प्लेजर, एंड आई कैन नॉट टेल यू, आई थिंक इट्स अ रिप्रेजेंटेशन ऑफ एवरीवन एंड एवरीवनस फीलिंग्स टुवर्ड्स व्हाट वी फील फॉर दोस्ती, फॉर फ्रेंडशिप, फॉर एवरीथिंग दैट यू ब्रॉट टू द इंडियन सिनेमा। आई ऑल्सो फील के देयर इज अ लॉट ऑफ ग्रेविटेशन टुवर्ड्स फ्रेंडशिप इन जनरल फ्रॉम रितेश सिद्धवानी एंड फरहान अख्तर। दैट डज इट कम नेचुरली टू यू? यू टेंड टू चूज स्क्रिप्ट्स व्हिच इज स्लाइटली मोर, यू नो, द मेन क्रक्स इज सॉर्ट ऑफ फ्रेंडशिप? यू नो, आई मीन इट्स नॉट अबाउट दैट। आई थिंक इट्स मोर व्हाट यू रिलेट टू, एंड आई थिंक इट स्टार्टेड फ्रॉम व्हेन वी वर 26 27 व्हेन वी मेड दैट फिल्म। And if you notice any of those three characters, they'll be timeless. Whether it's Akash, it's Sid, it's Samir, you can relate to all three of them. I think there's a little bit in each one of us, and I mean both genders, where you will find a little bit of an Akash or a Samir or Sid in someone. And that became the genesis of what we wanted to start off, right? So I think as long as you identify with the character, you relate to it, and maybe friendship, I mean, we really strongly believe in that. And I think comes very easy to us. Jinko kabhi kisi ko action aa jata hai ya comedy aa jata hai. I think for us these bonding, I don't want to say male bonding because we also have a female bonding story which is going to come out very soon. So yeah, so I think we relate to it. Absolutely, and I think it's a great depiction. Like every time we see your film, in this also, mujhe aisa lagta hai ki Bholi Punjaban is probably opposite. She's going against all the boys, but she's still together. It's something that's just bonding them together. I mean, she couldn't stay away from the Fukras, so she decided to become a part of them. What is the attraction towards the Fukras? All of them. My next question, it's probably going to be a cliche of a question, but it's still going to come through so that our viewers get to know. How is Fukre 3 different from everything that has been given to us on a platter so far? This one took almost 4 years. That's the difference. It took 4 years, and Mrig is the only director in the entire Excel family who's called the James Cameron of our company. You know? So he is, that's what I name him. Zyada bol diya. But there's a reason for that, right? We'll only talk about that after the 28th. Great. The last question that I have for you, Ritesh, is normally in a lot of your films, we also see there are a lot of geographical destinations which are explored. Yahan pe Delhi has been constant. Was that a conscious choice? What exactly was the reason why this was chosen to be that? That goes to Vipul and Mrik. They've written it. I think the story was born there. Yeah. And it just organically continued in its second part and third part. Though this does travel, you'll see in 3...
they go to South Africa, then they come back. So there is a certain growth to it, I think, but primarily it remains within that zone because they are from there. You know what I mean? And I think the way they write the story, it just is still within that. Now, I don't know what miracle he's going to pull out for part four whenever he does. Yeah, but Delhi is the primary character, actually. Yeah. Apart from the Fukras and Bholi and the all other characters. It's a character you can't take out from the film. Sure. It has to be there. It is consistent. Some of the other character may not be a part of it, but Delhi, has to. And are these characters also from Delhi? No? Yeah. So we're not choosing to character, we're calling him James Cameron. I'm sorry. I don't have your number on my phone, but if I had it, I would change it. Today, can we please clap for Mrigdeep and for Ritesh? If you could take your seats, and I'm going to call upon the cast, the one who's loving in Fukri. Can we please put our hands up together for the honey of a man, Mr. Pulkit Samrat? Looking like $1 million. Hi guys, what's up? Thank you. This is our mutual admiration society. Thank you everybody for coming here for Fukre 3 trailer, yeah, and for making it impossible for us to hear the dialogues because of your screams and your whistles. Thank you so much. Please, let's call the next one. No, I have a question for you before we call the next one. Let me jaldi se matlab main aapko get rid of. So, hey, good job. First question that I have for you. Is aapki khoobsurati ka raaz? What is this Benjamin Button thing going on? Tu jaega pya? ये मुझे ऐसे लगता है कि मेरे मम्मी पापा ने बहुत एक दूसरे को मलाई वलाई खिला विला के प्यार किया होगा. This is that result. You have said this 5 seconds. 5 seconds later. Oh, acha. Acha, ye baat hai. Acha, ye samajh mein aaya. Bhai, non-veg chal raha hai yahan pe. No, but on a serious note, I want to ask you. 10 saal pehle ye character likha tha, honey. As an actor, in order to make a character better with the movement of time, what exactly do you need to do differently? How do you need to make it more relevant with the times that are there? Because ye 2013 ki baat hai. And of course, it was before that also. You know what's one of the best things about Fukre as a franchise? Even the first Fukre is not stale today after 10 That's years. True. And that is why our characters are still there and they still connect with people. And we are really, sab mein se, mere khayal se, the cast and crew of this film, we all are the biggest fans of Fukre. And we just make sure ki agar hum ek aur part ke saath aa rahe hain, so we justify what we have done so far. And we ourselves would be disappointed agar aisa nahi hoga to. Apart from that, this man doesn't give us any choice, the James Cameron of Excel. He doesn't give us any choice, so we have to really be putting best foot forward. Every time there is Fukre ka some news coming up or there's something on the phone and you're like really excited, I'm going to get the moment to reunite with my OG gang. Yes. What is your excitement like when you get to know? Oh, that is very exciting. Good job. Yes. Good job, yeah. तुम मुझे दिख नहीं रहे बट आई लव यू टू थैंक यू यू नो द एक्साइटमेंट इज ऑलवेज रियली रियली हाई अलोंग विद द नर्वसनेस क्योंकि हम लोग सिर्फ कोस्टार्स नहीं है वी ऑल हैव बिकम फैमिली नॉट ओवर द इयर्स जस्ट विद इन द फर्स्ट फ्यू डेज ऑफ द फर्स्ट पार्ट इट वॉजेंट इवन की सेकेंड पार्ट में जाके फैमिली बने या थर्ड में आके बने वी ऑल नो वॉट वी लाइक टू ईट वॉट वी लाइक टू डू इन अवर फ्री टाइम्स वी कीप कॉलिंग ईच अदर फॉर आवर ग्राउंडिंग अगर कभी कोई स्ट्रेस होता है कोई एडवाइस भी होती है तो हम सब एक दूसरे को कॉल करके वी आर लाइक फैमिली है वी आर फैमिली एक्चुअली दैट्स व्हाट दिस इज अ मैच मेड इन हेवन हे सडन प्लगइन्स कैन यू प्लीज क्लैप नाउ यू कैन से पुलकित ट्वाइस 6 बार हो गया बट कोई बात नहीं मैच का अचार डाल देंगे थैंक यू गाइस थैंक यू सो मच पुलकित यू कैन टेक योर सीट देयर एंड वी कैन कॉल अपॉन One of the biggest characters, I think the most remembered, memorable characters. You know what's the best part today? मैं एक बात बताना चाहती हूँ आपको. Best part ये है कि आज केवल चूचा नहीं है, वीना आंटी आई है. Can we please clap for वीना आंटी जो चूचा की मम्मी जी हैं? Can we please, please, please clap? And I also have questions for वीना आंटी मैं पूछना चाहती हूँ क्या? मतलब आइए मैम. मैं सिर्फ ये पूछ रहा है कि कभी आप
रास्ते पे निकल गए तो कह रहे मुझे यार चूचे की मम्मी जा रही है। ये तो हुआ था, मैं जॉब करती थी जलंधर में थी और 2013 में ये पिक्चर आई थी, तो जब मैं इवनिंग वॉक करने जाती थी तो आराम से सब नॉर्मल होता था। इस पिक्चर रिलीज होने के बाद बच्चों ने कहना शुरू कर दिया, ओए फुकरा मम्मी चूचा मम्मी फुकरा मम्मी, ये क्या भी शुरू कर दिया। चूचा मम्मी तो सब ठीक लगता था, फुकरा मम्मी तो मुझे लगा यार मैं तो वैसी नहीं हूँ, मैं वेरी सिंपल लेडी हूँ, मैंने तो कभी कोई फुकरापंती की नहीं है। बट फिर देन रियलाइज कि अच्छा ये मेरे बेटे की वजह से हो रहा है और फिर मैंने उसको एंजॉय करना शुरू कर दिया। क्योंकि मुझे यह प्लेटफॉर्म मिला है तो मैं यहाँ पर लांबा सर को बहुत बहुत बड़ा थैंक यू कहना चाहती हूँ, क्योंकि सर आपने इसको संवारा, तलांग तराशा, तो ये चूचा करेक्टर इतना अच्छा निकला कि मेरे बेटे को पहचान मिली इसी करेक्टर से, इसी करेक्टर। थैंक यू सो मच आंटी, आप हो फुकरा मम्मी। थैंक यू सो मच एंड ऑल द वेरी बेस्ट फॉर द टीम। थैंक यू सो मच, थैंक यू आंटी, थैंक यू सो मच। अब कोई टिश्यू भी दे दो चूचे को प्लीज, ये इमो हो गया है। Chucha has no respite. Chucha, please come. Can we please clap for Chucha? Yani Dilwaraj Sharma. Thank you, yaar. Kya hal hai, Fukra? Kaisa laga trailer? Jamford hai na, bhai? Sapne aa rahe hain. Barf kaun kaun dikhayega? थैंक यू सो मच यार, थैंक यू, मेरे लिए जेन्युइनली बहुत इमोशनल मोमेंट है। फुकरे थैंक यू, गुड जॉब, गुड जॉब, बहुत बहुत इमोशनल मोमेंट है बिकॉज फुकरे के साथ डेब्यू हुआ था, इस जो बचपन से मन था करने का, जो बचपन से सपना था करने का, उसकी अपॉर्चुनिटी, उसकी जो नींव है वो चूचा है, वो फुकरे है। थैंक यू मृग सर, आई लव यू, थैंक यू सो मच रितेश सर, एक्सेल फरहान सर, थैंक यू सो मच विपुल सर फॉर राइटिंग इट, थैंक यू सो मच यार एवरीवन। और आज तीसरा पार्ट आ गया भाई, 10 साल हो गए यार फुकराबंदी करते करते, बात इस बात पे कुछ भी स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज दोबारा करना चाहूंगा जिससे हमारी जर्नी स्टार्ट हुई। भाई मेरा ना एक सपना है, जब हमारा कॉलेज का पहला दिन होगा ना, दोनों भाई घोड़े पे जाएंगे कॉलेज, तुम सफेद घोड़े पे, मैं काले पे, हमने काला चश्मा, लंबी चेन वाले जूते, काली पैंट और लाल कमीज पहनी होगी, भाई लड़कियां मर मिटेंगी हम दोनों में। वरुण आपका सवाल का पूछने का क्वेश्चन टाइम ही चला गया मेरा, सारा वैसे बोल दिया, ऐसा कुछ नहीं है। आप चूचा आप बोल रहे हो क्या? You're a chuchas, all right? You're going to be chucha for the rest of our life and we're going to remember you for that as well. Santa Claus ki sabse favorite bachche ho aap, basically. Haan, jab dekho tab koi na koi vardaan extra aapko milta hi rehta hai. Kabhi kabhi dreams dekh lete ho, kabhi kuch ho. Isme humne thoda bahut kuch, we thought we know it, but do you want to talk about what is the gift that is going to be used by chucha in this? Santa Claus ka favorite bachcha to hoon, wo gift bhi dete hai, lekin agar maine gift abhi bata diya na, to ye dono mere fite kaat denge. जैसे पहले भाग में सपने थे, दूसरे भाग में तेजा चू था, इस बारी बहुत अतरंगी कुछ होने वाला है। लेकिन अगर आप देखो चूचे को गिफ्ट मिला है सांता क्लॉस की तरफ से, तो चूचे की एक्साइटमेंट खत्म हो जाएगी ना, उसको भी 28 तारीख को खोलने दो ना अपना गिफ्ट। वरुण शर्मा इतनी क्यूटली बोलते हैं कुछ, हाँ ठीक है सब सही है, आपको मेरा घर चाहिए, टेक इट, आपको मेरे वसीयत में नाम, जस्ट टेक इट एंड गो। थैंक यू चूचा, कैन वी प्लीज क्लैप फॉर चूचा वंस मोर, थैंक यू गाइस। चूचा एक और सवाल है चूचे के लिए। वैसे मुझे ऐसा लगता है कि चूचा इतना इंट्रिंसिक पार्ट है ना आपके जीवन का, ऐसा है क्या, मतलब जो चूचा के ट्रेट्स हैं
पता भी नहीं चला आपको और वो आपकी पर्सनालिटी का ट्रेड बन गया, चिपक गया बिल्कुल। चूचा की पर्सनालिटी का ट्रेड जो मेरी असल जिंदगी की पर्सनालिटी का ट्रेड बना है वरुण, आई थिंक मैं काफी मतलब हर इंसान जैसे सोचता है, काफी चीजें प्लान करता है, ये होता है। आई थिंक एक चीज जो मैंने चूचा से सीखी है वो है हर सिचुएशन में खुश रहना। आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट हर चीजों में खुश रहना, जो कि चूचा हर कोई भी स्थिति हो वो खुश रहता है, तो वो अडेप्ट करने की कोशिश करी है। प्रॉब्लम है उसमें भी खुशी ढूंढो, प्रॉब्लम सॉल्व करने में भी खुशी ढूंढो, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए उसमें भी खुशी ढूंढो, और उसके बाद जश्न मनाने में तो खुशी है ही है। सो स्वीट, थैंक यू सो मच वरुण, आई थिंक दैट्स अ लवली आंसर। वैसे ही सेम। चूचा की बारी आ चुकी है, चूचा इज टेकिंग अ सीट। वरुण शर्मा, कैन वी प्लीज प्लीज क्लैप फॉर वरुण शर्मा गाइस, थैंक यू। देखिए वरुण शर्मा इतने शाइन नहीं कर पाते अगर ये जो आदमी है चार चांद लगाने नहीं आ जाता पर्सनैलिटी पे। नाम है इसका लाली, कैन वी प्लीज बजाओ ताली। ये अच्छा था, लाली के लिए बजाओ ताली। थैंक यू सो मच यार, थैंक यू इतना प्यार देने के लिए। हमारी पहली पिक्चर में गर्लफ्रेंड नहीं मिली, दूसरे में नहीं मिली, अब तीसरे में मिलेगी या जिमी बन जाएंगे आप? जैसा जिंदगी में उसका ऑपोजिट है आपको पता नहीं है ना सब कुछ। जो तोहफा आप लोगों के लिए जो तोहफा हमने क्रिएट किया है, तो वो जब आप खोलोगे, आप जब वो देखोगे आपको तभी मजा आएगा, आप ही बताने से फायदा नहीं। देखिए ये भी बात, प्लीज टेक अ सीट, थैंक यू। कैन आई कॉल अप द नेक्स्ट पर्सन जिनके बिना ये तो कुछ ही नहीं है। फोकरे 3 क्या, नथिंग एट ऑल, नथिंग। और आई टॉक सो मच अबाउट दिस गर्ल, सो मच, शी इज वाइल्ड, शी इज रेजिंग, शी इज लवली, शी इज सो हॉट, शी इज सो वाइज। अभी ऐसा लग रहा है कि पार्शियल हो गई हूं मैं, बिल्कुल बायस, बट कैन यू प्लीज पुट अ हैंड्स अप टुगेदर फॉर भोली पंजाबन जी, रिचा जड्डा। रिचा यू लुकिंग फैंटास्टिक टुनाइट, वी लव यू रिचा। टुनाइट नहीं वैसे, इवनिंग है वैसे, लव यू। उससे थोड़ा दूर रहना, ज्यादा बहुत ज्यादा प्यार उससे बोले यार, शक हो रहा है उसको। बोलके तो बड़ी जलन हो रही है मेरी, बड़ी नहीं है इसके लिए। मैं अली की ड्यूटी पे हूँ इधर यार। स्वीट, वेरी स्वीट टू से अबाउट दिस। वी आर मिसिंग अली, बट डेफिनेटली वी वांट टू टॉक अबाउट दिस क्वेश्चन। आई थिंक जितने सारे विलन्स प्ले किए हमारे पूरे इंडियन सिनेमा में, वो जो फैंटास्टिक ओजीज हैं, यू आर एडेड टू दैट लिस्ट एंड वी आर वेरी हैप्पी दैट यू आर। आपके फेवरेट विलेन हिंदुस्तानी सिनेमा में जो आपने देखे हैं, कौन है आपके फेवरेट विलेन? तो आपके सवाल के पहले हिस्से का मैं जवाब, तो सवाल नहीं, आई वांट टू कॉम्प्लीमेंट एक्चुअली इन एनी कैरेक्टर दैट लास्ट्स एंड मेक्स एन इम्प्रेशन ऑन पीपल, इट्स ऑलवेज द राइटिंग। सो विपुल विग इज सिटिंग हियर, आवर राइटर मृगदीप फुकरा ओरिजिनल लुकिंग अवे, ही कांट वेट टू लीव फ्रॉम हियर एंड गो टू द मिक्स सो ही कैन डिलीवर द फिल्म ऑन टाइम। ये हमारी सच्चाई है, बट विदाउट राइटर्स इट्स नथिंग, नो कैरेक्टर कम्स। बिकॉज जब मैंने पहली बार स्क्रिप्ट पढ़ी तो मुझे इतना अच्छा लगा कि लोग भोली के बारे में जिस तरह की बातें कर रहे हैं, भोली चिड़िया नहीं चील है, कॉफिन में आखिरी कील है, यू नो इट्स वेरी लिरिकल इन अ नाइस वे। और मेरी खुशकिस्मती कि ऐसा मुझे किरदार करने को मिला, एंड इट्स रियली ट्रूली प्रोग्रेसिव राइटिंग की इन्होंने फीमेल कैरेक्टर लिखा है ऐसे, लेडी डॉन। And that also in 2013, that was before, like, and I think that deserves a huge round of applause as well. Happy family, ji. Fabulous, ji. बहुत ही अभी है तो है. We become friends actually. हम सबके लिए वो शुरुआती दौर में पहली या दूसरी फिल्म थी. We were all learning. We were all new. Instagram वगैरह ऐसा नहीं था जैसा अभी है, तो हमारी दोस्ती बहुत असली और पक्की थी, without giving each other shout outs on stories. बट वी हंग आउट अ लॉट, बहुत सारे खाने साथ में खाए हैं, बहुत सारे गम बांटे हैं, बहुत सारे लाइफ एक्सपीरियंसेस को शेयर किया है, एंड माई विश इज दैट एवरीबडी गेट्स टू डू एटलीस्ट वन फिल्म इन देयर लाइफ वेयर दे कैन मेक फ्रेंड्स लाइक दिस। सो स्वीट, थैंक यू, थैंक यू। कैन वी प्लीज क्लैप फॉर भोली पंजाबन और वृचप चड्डा। When I call him on stage, I'm gonna go crazy.
ये थैंक यू ये बताओ कि सीटी घर से लाए हो कि गेट पे मिला है? गेट पे बटा है ना सीटी। While we're at it, अगर हम हमारे विशेष को थोड़ा सा साइड में रख लें, हम तालियां बजा के प्लीज पंकज सर को मुबारकबाद इसकी भी देना चाहते हैं, because he's won recently won the national award for a supporting actor in this very very important and important film called Mimi. Of course, Pankaj sir, whenever he graces the screen, we cannot forget the character that he plays. And तुम लोग स्किल के नाम पे लाइट अच्छे से गाएंगे, केक भी काटेंगे, लेकिन अभी फुकरे 3 के बारे में क्यों? धन्यवाद। अगर सर खुलासा कीजिए पहले तो, पंकज सर साल में 2 बार बर्थडे मनाते हैं, एक आज और एक 28 को जिस दिन ये फिल्म रिलीज होगी, असली वाला उसी दिन है 28 को। वैसे मैं कभी नहीं मनाता हूँ, ना ये ना वो, मुझे उतना रुचि नहीं है इस कॉन्सेप्ट में। थैंक यू, आई लव यू टू। पंकज सर, पंडित जी का जो कैरेक्टर है उसे जय जिंदाबाद, 1 second, 1 जिंदाबाद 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 भाई, बोली पंजाबन और चूचा थे इलेक्शन में, आपने इनको ही खड़ा कर दिया। पंडित जी के साथ ये जो, हाँ बहुत बढ़िया, हाँ हाँ नहीं चलेगी नहीं चलेगी, हमारा नेता कैसा हो, पंकज जी जैसा हो, दैट्स करेक्ट सर। ये जो अटैचमेंट है पंडित जी के साथ में, हमारा तो बहुत सारा है, आपका अटैचमेंट कितना है? मेरा भी उतना ही है जितना आपका है। ठीक है सर, हो गया मेरा काम। नहीं नहीं उससे थोड़ा ज्यादा है इनसे, क्योंकि फुकरे 1 में पंडित जी एक मुश्किल से उस कैंपस में जहाँ ये दोनों आना चाहते थे उसके चौकीदार थे गेट के, तो 8-10 सीन का रोल रहा होगा। वहां से पंडित की जर्नी है कि पंडित ने बाध्य किया विपुल को और मिरिक को कि मुझे और लिखो, लिखते लिखते अब पूरी फिल्म में बिखर गया, तो एक गेट कीपर पर बैठने वाला दरवान धीरे धीरे पूरी फिल्म में दरवानी करने लगा, तो खास जर्नी है ये सर। ये हम हमारे जितने जितने पंकज त्रिपाठी फैंस हैं, व्हिच इज एवरीबॉडी हु वॉचेस योर फिल्म्स, वो हमेशा ये कहते हैं आपकी कॉमिक टाइमिंग बहुत ही माशाल्लाह वेरी नाइस, आप जिस प्रकार से डायलॉग्स डिलीवर करते हैं बहुत खूबसूरती से करते हैं, राज जो है वो जरा हमारे जितने व्यूअर्स हैं, जितने आपके लवर्स हैं, फैंस हैं, उनको प्लीज बता दीजिए। कोई राज नहीं है, बस खिचड़ी खाता हूँ सेट पे रोज, तो पेट शांत रहता है तो दिमाग भी सही रहता है, फिर लाइन भी सही डिलीवर हो जाती है। नहीं जेन्युइनली मतलब ये सही आंसर है, मतलब ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, खिचड़ी ही खाता हूँ 300 दिन शूटिंग में, जितना दिन भी रहूँ। सिंपलिसिटी इज द बेस्ट पॉलिसी, कैन यू प्लीज। हाँ वो अच्छा पंच लैंड किया है ना बर्फ के गोले वाला, मुझे भी हंसी आ गई देख के वो ट्रेलर में। पंकज त्रिपाठी के लिए कैन वी प्लीज प्लीज पुट आवर हैंड्स अप टुगेदर गाइस, थैंक यू सो मच। अब हमने विपुल विक के बारे में इतनी बातें सुनी है, अगर वो नहीं होते तो आई डोंट थिंक हमारे जितने कैरेक्टर्स हैं जिनसे हम इतनी मोहब्बत करते वो हो पाते। सो एक एक करके आई वुड लाइक टू रियली रियली आस्क यू टू प्लीज पुट योर हैंड्स अप टुगेदर फॉर द पीपल दैट यू डोंट सी व्हेन यू वॉच द फिल्म, बट दे आर रियली वेरी इंपॉर्टेंट इन मेकिंग द फिल्म कम थ्रू टू इट्स ग्लोरी, to the 10-year glory that we are going to celebrate today. Can we please put our hands up together for Anil Thadani, AA Films distributor. Can we please put our hands up together for Vishal Ramchandani, the CEO of XL Entertainment. Can we put our hands up together for Kasim Jagwagia, the cook. Thank you so much is gesture ke liye, but na katwaye to acha rahega. Theek hai sir. Main asahaj ho jata hu, main bahut neat thoda के काटे नहीं, हम खा लेते यार, मना कर दिया। नहीं नहीं आप पीछे पीछे खा लेना। सर आज आपने इतनी इम्पोर्टेंट बात कह ली है, हम बर्थडे केक नहीं, हम घर जाके सब
खिचड़ी खाएंगे? नहीं, मैं ऑलरेडी मोमोज खिला चुका हूँ सेट पे, पूछो। बहुत बहुत खुद खिचड़ी खा रहे हैं, मोमोज खिला रहे हैं। Can we please, please put our hands up together for everyone that's present here, including the media, including the audience. But अब असली चीजें शुरू होती हैं। अब हम आपसे पूछेंगे, we'll take this moment for, so that you can ask your questions. This entire set is open for दबान पर चढ़ गई। शुक्रिया, लेकिन मुझे नहीं पता आपको किसने कहा कि मैं ओवर कॉन्फिडेंट था, क्योंकि आपने हम लोग को कहा था। नहीं नहीं, हम नहीं, आई सेड वी वर कॉन्फिडेंट ऑफ द स्क्रिप्ट। जब मृग ने कहानी लिखी थी एंड व्हेन ही प्रेजेंटेड टू अस, अगर आप कहानी को आज भी, मी एंड वन टू अदर किड्स हु एस्पायर टू डू दैट, सो आई एम जस्ट ट्राइंग टू गिव यू अ कंपैरिजन। द मिनट उसने जब स्क्रिप्ट भेजी हमें एंड ही नरेटेड टू अस, देयर वाज एन इंस्टेंट रिलेटेबिलिटी टू इट। आई नो इट वाज स्मॉल दैट टाइम कि यार ये क्या है, बट somewhere again, like मैंने जब इन्हें पहले भी किया, जब दिल चाहता है लिखी थी, was the similar way कि you could identify with it and it feel real, and that's what happened, and I'm really glad कि it went on to becoming a franchisable film for us. मेरा सवाल डायरेक्टर से भी है, लामा जी, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि इस फिल्म में जैसे जो चूचा का कैरेक्टर है, और बहुत जगह ऐसा है जहाँ आपको वल्गैरिटी से बचाते हुए कॉमेडी लिखना है, और आपके साथ विपुल जैसे इतने तगड़े राइटर हैं, लेकिन फिर भी एज अ डायरेक्टर उनको उसमें इनोसेंस लाना, उसको ब्लेंड करना, कितना डिफिकल्ट था फिल्म बनाते हुए? देखिए, शुरुआत तो अंदर से ही होती है, तो हम ही खुद इतने इनोसेंट हैं कि हम मतलब चाह के भी शरारत वाली चीज़ें लिख नहीं सकते। सो बट सी, इंटेंशन यही था हमेशा से कि एक क्लीन, एक ऐसी कॉमेडी या एक ऐसी फिल्म बनाई जाए जो सबके साथ देखी जाए, एंड दैट इज़ अ रीज़न दैट वी आफ्टर, इवन आफ्टर 10 ईयर्स, ये ब्रांड जो है मतलब ग्रो इसीलिए किया है क्योंकि इसकी ऑडियंस जो है, इसकी रीच जो है, इज़ वाइड, इट्स नॉट लिमिटेड टू अ सर्टन सेक्शन। सो अगेन वही था आइडिया, यही था कि आपको टेम्पटेशन होती हैं, ईजी भी होते हैं, मुझे लगता है थोड़े ऑफ द ब्लॉक जोक्स लिखने थोड़े ईजी होते हैं, बट वी ऑलवेज स्टेड अवे फ्रॉम इट, क्योंकि हमारे पास हथियार और एम्यूनेशन बहुत है, तो जो आपने अभी ट्रेलर में देखा, फिल्म में भी बहुत है, सो आई थिंक हमें ज़रूरत पड़ी नहीं उस चीज़ की। थैंक यू। रितेश, हाय, रसल हियर फ्रॉम PTI। हार्टी कॉन्ग्रेचुलेशंस फॉर द ट्रेलर, ऑब्वियसली दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट लव्ड फ्रेंचाइजेस इन इंडिया। What I would like to ask you, from putting a producer's hat on, we have recently seen, after Bollywood was going through a struggling period, there has been 3 hits in a row in 1 month, Gadar 2, Oh My God 2, Dream Girl 2. Now Fukre 3 is coming and it looks tailor-made to be another big hit. As a producer, do you think so that the film industry, producers in general now, would feel that sequels are a much safer bet for the audience? You know, I don't think it's, there are sequels which have not worked also, I'm not going to name them, but I just feel that if there is an investment made in those characters, there's a love for them, there's more for people to consume of them, then those should be made, and you should only continue making it if you feel those stories can organically, seamlessly move forward, right? Of course, then there's already a fan base for it, so it only makes sense, but you have to deliver, and there are some films you should just leave aside. You've created a certain mark, and if you're not 100% sure about it, don't attempt it, because it's just going to be, because then you're going to kill the franchise, right? Or the love what that film had generated. And I think what has happened is that what you're talking about, all these movies, I think they somehow, including like what you saw with the trailer, it invites you for a collective viewing. You know, so there is a sense of an urgency created that I want to go and mark a date, and I want to consume them in a collective environment. So whatever that emotion is, whether it's laughter, it's sorrow, it's joy, you'll want to experience that with a group rather than it just being individual. So I think that's what is going to slowly become going into a cinema. You know, you're going to be wanting to enjoy that in a crowded moment rather than just sitting at home and consuming. Varun bhai, mera sawal aapke liye bhi ek hai. Varun, कॉमेडी में आपको पता है, मैंने पहले भी कहा है कि यू आर लाइक द न्यू एज गोविंदा, यू आर सो गुड इन कॉमेडी, सो वरुण भाई, व्हेन यू रिटर्न टू अ कैरेक्टर लाइक चूचा, यू लीव एन इंप्रेशन, व्हेन इट्स चूचा, व्हेन इट इज सेक्सा, यू लीव दैट इंप्रेशन, व्हेन यू रिटर्न टू अ कैरेक्टर लाइक चूचा,
इस डे द फर्स्ट टाइम व्हेन यू डू इट यू नो रॉ है तो हम जो हमारे मन में है वो हम कर रहे हैं बट नाउ व्हेन यू आर गोइंग इट इट हैज दिस बिग बिल्ट इन फैन बेस तो थोड़ी सी नर्वसनेस आ जाती है कैसे मैं वो लेवल मेंटेन रखूं आसान आती है भाई आई थिंक जो आपने बोला जैसे हमने स्टार्ट किया था फर्स्ट फुकरे से एंड देन सेकंड थर्ड टाइम ऑब्वियसली बहुत रॉ थे पता नहीं था जैसे मेरी तो डेब्यू फिल्म थी कुछ भी नहीं पता था मिक्स और मैं हम लोग बैठते रहते थे रीडिंग करते रहते थे रिहर्स करते रहते थे प्रोसेस सेम ही अभी भी बट आई थिंक 10 साल पहले और अभी 10 साल में कुछ एक्सपीरियंस आए एज वाइज आप बड़े हुए हैं मेच्योरिटी वाइज आप बड़े हुए हैं काम का एक ग्राफ गया उसके आपको एक्सपीरियंसेस आए हैं सो आई थिंक द बिगेस्ट चैलेंज फॉर मी इन फुकरे 3 आई थिंक कलेक्टिवली मिक्स और हम बैठ के कि जितना भी सीखा है इस 10 साल के एक्सपीरियंस को उसको अनलर्न करना बिकॉज वो अगर रहेगा तो कहीं ना कहीं आपको लगता रहेगा लेकिन जो ओरिजिनल था जब स्टार्ट किया था तब पता ही नहीं था कुछ एकदम रॉनेस थी और खुल के वो सब कर रहे थे तो वही चीज को वापस सेकंड पार्ट में भी लाना और वही चीज को वापस थर्ड पार्ट में भी लाना तो आई थिंक अनलर्न वाज द प्रोसेस फॉर मी इफ आई हैव टू से फॉर चूचा दिस टाइम हेलो हाय आई एम ग्रेस योर हाय सो ट्रेलर लुक्स वेरी अमेजिंग ऑफ कोर्स माय क्वेश्चंस टू ऑल ऑफ यू ट्रेलर में तो बहुत मस्ती देखा बट सेट्स पे क्या मस्ती किया क्या प्रैंक्स किया आल्सो डिड यू मिस अली फजल वी ऑलवेज मिस हिम यार जब भी याद आती है हम मिर्ज़ापुर देख लेते हैं बट मस्ती का जेन्युइनली इस फिल्म में जितनी भी मस्ती आपको स्क्रीन पे दिख रही है उसकी भी जो बहुत ज्यादा मेहनत लगती है हम एड़ियां घिस-घिस के काम करते हैं सेट पर क्योंकि हमारी लोकेशंस एंड द काइंड ऑफ टेम्परेचर्स दैट वी एक्चुअली शॉट इन वी हैव शॉट फॉर रेंजिंग फ्रॉम लाइक -20 degrees टू 49 degrees टू 51 degrees इट्स बीन अ मैडनिंग एक्सपीरियंस शूटिंग दिस वन आई एम दीपक पांडे फ्रॉम भारत 24 मेरा सवाल आपसे ये है कि आज आप जो मुकाम हासिल किए हो इसके पीछे आप किसे आभारी मानते हो बहुत लोगों को आपको our foundation to be honest since we're talking and it's a is you know what you do at your school like and I'm saying this because पिता और एडवोकेट हर कोर्ट में हो और हर घर में हो एक सवाल मेरा सवाल ये था कि ऐसे समाज में आप हिंदी को लेके इतने ज्यादा कॉन्फिडेंट कैसे हैं और आप हमेशा शुद्ध हिंदी बोलते हैं मतलब वो मेरा मेन था इस फिल्म में भी मेरी स्क्रिप्ट देवनागरी में ही मिली थी ब्रिग ने मुझे देवनागरी में ही दिया था क्योंकि देवनागरी में मैं याद कर लेता हूँ एक बार पढ़ के रोमन में मुश्किल होता है हिंदी सिनेमा का बाकी अन्य भाषाओं से भी उतना ही प्यार है उतना